बदलते मौसम के कारण खांसी जुकाम की समस्या बहुत ज़्यादा सामने आ रही है। चाहे वो बच्चा है या बड़ा है, सभी को खांसी जुकाम और सीने में जकड़न हो रही है। हम दवाई ले रहे हैं, दवाई से भी आराम नहीं हो रहा। तो आप जिसको भी खांसी हो गई है, उसे ये रेमेडी बना करके पिला दो। आपकी खांसी बिल्कुल जड़ से चली जाएगी। पूरी सर्दी खांसी पास नहीं आएगी। इसे बनाने के लिए हमें चाहिए 1 गिलास पानी, 1 हरी इलायची, 3 से 4 लौंग, 1 अदरक का टुकड़ा लेंगे, उसके छोटे छोटे पीस करके पानी में ऐड करें। 1 चम्मच कलौंजी, 1 चम्मच चाय पत्ती, 4 से 5 तुलसी के पत्ते। इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके बॉईल होने के लिए रखेंगे। गैस का फ्लेम मीडियम रखना है, हाई फ्लेम नहीं रखना। अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अब इसे हमें जब तक बॉईल करना है जब तक 1 गिलास का पानी आधा गिलास ना हो जाए। और अगर आपको इस रेमेडी में कुछ समझ नहीं आता, आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो। बहुत अच्छी रेमेडी है, आप सर्दी में एक बार ज़रूर लें और अपने बच्चों को भी दें। गैस का फ्लेम बंद करेंगे और इसे हम 1 गिलास में छान लेंगे। ध्यान रखें, ये रेमेडी देने के बाद में 2 घंटे तक बच्चों को पानी या फिर खाने की कोई भी चीज़ें नहीं देनी। रेमेडी छानने के बाद में आधा नींबू लेंगे और नींबू का रस भी हम इसमें मिला देंगे और इसको हल्का गुनगुना ही लेना है, ठंडा या फिर ज़्यादा गर्म नहीं लेना। अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।